बात करेंगे एक छोटे से और प्यारे से बर्ड जो कि है अफ्रीकन लव बर्ड। अफ्रीकन लव बर्ड जो है वो उसके अंदर 9 स्पीशीज होती है। फिशरीज, फिशफिश एंड पसनाटास, ये 3 स्पीशीज बहुत ही कॉमन है और बहुत ही पसंदीदा स्पीशीज है। अफ्रीकन लव बर्ड जो है वो 13 से 17 सेंटीमीटर का बर्ड होता है। अफ्रीकन लव बर्ड जो है उसकी लाइफ स्पैन जो है अच्छी डाइट के साथ दी जाए तो 10 से 15 साल होती है। अफ्रीकन लव बर्ड 8 से 10 महीने में अडल्ट हो जाता है। अफ्रीकन लव बर्ड जो है वो पैर में रहना बहुत पसंद करता है, वो लव बर्ड है इसलिए उसे पैर में रहने की वजह से उसको लव बर्ड कहा जाता है। अफ्रीकन लव बर्ड जो है वो अगर आप बर्ड लवर हो तो आपके लिए एक परफेक्ट ऑप्शन हो सकता है और एक परफेक्ट चॉइस हो सकती है, आप उसे रख सकते हो। ठीक है गाइस, अगर इसके ऊपर पूरी डिटेल में वीडियो चाहिए आपको तो नीचे मैंने कैप्शन में लिंक दिया है, आप जाके इस वीडियो चेक कर सकते हो। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।